अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ एक होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो कि मैंने खुद भी यूज़ की है। बहुत से लोगों को गले में दर्द, वम, सोजिश और टॉन्सिल्स, इवन नज़ला ज़ुकाम का मसला रहता है और वो बहुत सारी रेमेडीज़ अभी तक यूज़ कर चुके हैं, बहुत सारी मेडिसिन ले चुके हैं। तो मैं इसके लिए आपको एक हल बताती हूँ। इससे पहले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैं एक टॉन्सिल्स के लिए सिरप यूज़ करती रही हूँ काफ़ी अर्सा, और ये काफ़ी इफ़ेक्टिव रहा है मेरे लिए। लेकिन हो सकता है जो मेरे लिए इफ़ेक्टिव हो वो आपके लिए ना हो, तो काइंडली कोई भी मेडिसिन यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा। लेकिन ये बहुत इफ़ेक्टिव था, सो मैंने आपके साथ शेयर करना मुनासिब समझा, तो मैंने आपको बताया। तो अब चलते हैं अपनी होम रेमेडी की तरफ। बहुत ईजी है, आप घर पे कर सकते हैं। सबसे पहले आपने कोई एक्सेसरीज़ अगर पहनी है तो वो रिमूव कर लें, अपने हाथ अच्छे से वॉश कर लें। दैन फिर उसके बाद आपने अपने अंगूठे को, जी हाँ बिल्कुल, अपने अंगूठे के साथ आपने वर्क करना है। जी हाँ, तो अपने हाथ अच्छे से वॉश कर लें या सैनिटाइज़ कर लें। सैनिटाइज़र से ये होगा कि आपके हाथ जो हैं वो एक तरह से दोबारा से जर्म फ्री हो जाएंगे। तो अपने हाथों को आपने अच्छे से वॉश कर लेना है। अच्छा, ये अंगूठे के साथ हम क्यों काम कर रहे हैं? असल में ये हमारे कुछ प्रेशर पॉइंट्स होते हैं बॉडी के, जो डिफरेंट हमारी बॉडी के फंक्शंस के साथ एक्टिवेट हो जाते हैं, काम करते हैं और उसमें काफ़ी हेल्प करते हैं। मैं यहाँ पे अपना अंगूठा जो है वो रब कर रही हूँ, तो इसकी वजह ही यही है कि मैंने अपने थंब के साथ काम करना है और इसका लिंक हमारी बॉडी के अपर पार्ट्स के साथ है, जो कि हमारे थ्रोट और ईएनटी यानी कि हमारी आँखों, नाक, कान, गले के साथ इसका काफ़ी इफ़ेक्टिव असर होगा। और इसके लिए हम ऑलिव ऑयल, ज़ैतून का तेल हम यूज़ कर रहे हैं, जिसको मैं अब रब करूँगी अपने अंगूठे को। मैंने इतना इसको रब करना है कि ये इतना हीट प्रोड्यूस करे कि सही जैसे कोई चीज़ गर्म हो जाती है, बिल्कुल इतना गर्म हमने इसको करना है। और जैसे ये गर्म हो जाएगा, आपको खुद महसूस होगा कि ये अपनी नॉर्मल हीट टेम्परेचर से ज़्यादा अब हीट प्रोड्यूस कर रहा है, तो आपने इसको पट्टी कर लेनी है, पट्टी से बांध लेना है। कोई भी पट्टी आप ले सकते हैं, आपके घर में हो। अगर कोई पट्टी नहीं है, कोई कपड़ा लेकर आप उसको अच्छे से लपेट लें, बांध लें। और ये टोटका आपने रात के टाइम पे करना है, क्योंकि रात का वक्त एक ऐसा है कि उस टाइम पे आपको हाथ बार बार नहीं धोने पड़ रहे, उठना नहीं पड़ रहा, तो इस टाइम पे ज़्यादा अच्छा इफेक्टिव आप पर असर भी करेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम होता है। आपको इरिटेशन ज़रूर महसूस होगी इसको करते वक्त, आपको ऐसा लगेगा कि ख़ारिश हो रही है या आपको तंगी महसूस हो रही होगी, लेकिन आपने इसको करते रहना है। ये इतना इफ़ेक्टिव है कि आपको खुद ही 1 या 2 दिन में अपने खुद ही फ़र्क महसूस होना शुरू होगा कि आपकी जो, अगर आपका ज़ुकाम का मसला था, आपके टॉन्सिल्स का या आपके गले के दर्द का मसला था, तो आपको उसमें काफ़ी फ़र्क महसूस होगा। मैंने ये टोटका खुद यूज़ किया है और मुझे काफ़ी असर इससे महसूस हुआ है। अपने दर्द में, गले के दर्द में बहुत आराम मिला है। तो यकीनन अगर ये मुझ पर असर कर रहा है तो ये आप पर भी करेगा, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.